આર ગુજરાતમાં આપનું સ્વાગત છે દાણી લીમડા વિસ્તારમાં આવેલી પીર કમાલની મસ્જિદ પાસે એક પાર્ટીનો ઝંડા લગાવવા બાબતે બે કોમના ટોળા આવી ગયા છે તમે જોઈ શકો છો કે આ હિન્દુ પક્ષના ટોળા છે જે ભારત માતાની જય કહી રહ્યા છે અને પેલી બાજુ છે તમે જોઈ શકો છો કે જ્યાં પોલીસની ગાડી ઊભી છે ત્યાં બાજુ મુસલમાન કોમના ટોળા ઊભા થઈ ગયા છે અને બંને પક્ષ એકબીજા ઉપર આક્ષેપ લગાવી રહ્યા છે કે આ લોકોએ અમને અને અમારી મસ્જિદ ઉપર ઝંડા લગાવવાની કોશિશ કરી અને અમારા છે બોલ્યા છે અને ભારતીય જનતા પાર્ટીના જે કાર્યકર્તા છે એ લોકોને એવું કહેવું છે કે અમારો ઝંડો નીચે પાડી દેવો દીધો હતો અને નરેન્દ્ર મોદી વિશે ખોટા ખોટા શબ્દો વાપર્યા હતા હવે પોલીસ હાલ આ જગ્યા ઉપર પહોંચી ગઈ છે અને મામલો શાંત કરવાની કોશિશ કરી રહી છે હવે સત્ય હકીકત શું છે એ પોલીસ તપાસમાં બહાર આવશે રઈશ સૈયદ અમદાવાદ હુમલો કર્યો એ જગ્યા નો વિડિયો લો આ રહી આગળ જગ્યા બાજુ બેનરો પડ્યા છે ત્યાં આગળ ક્યાં હુવા થઈ

એમને ઝંડા તોડ્યા અમે એમને રોકવા ગયા એમાંથી એક જણે મને ધક્કો માર્યો ને પછી લાફો માર્યો અને એમને જાતિ વિષયક ટિપ્પણી કરી કેમકે હા એ લોકો મને ઓળખે છે કે હું અહીંયાનો પ્રમુખ છું એ લોકોએ મારી પર જાતિ ટિપ્પણી કરી કે તમારું લોકોનું પાર્ટીમાં શું કામ છે અને એમ કરીને એમણે મને લાફો માર્યો હતો અને નરેન્દ્ર મોદી સાહેબને ની ગાળો બોલ્યા હતા અને એ જ દાણીમડા પોલીસ સ્ટેશનના સીસીટીવીમાં બધું કર થયું છે એમને કીધું છે અમે કે સીસીટીવી નીકાળો એમાંથી ક્લિપ નીકાળો અને જો શું થયું છે

લોકો સામે આવી રહ્યા છે અને સૂત્રોચ્ચાર કરી રહ્યા છે ત્યાં પોલીસ કઈ નથી કરી રહી એમને કેમ અટકાયત નથી થઈ રહી છે આ ચાર પબ્લિક છે તમે પાછળ બતાવો ચાલુ પાછળ બતાવો કેટલી પબ્લિક છે ཁ ભાઈ ༬ੇ ྦચམ ག ལྦྟ ཁ ཁ び ཁ ཅ ཁ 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 ༧ ཁ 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 રાત મહિલાને આ આને મેડાવી ઉપરથી એવું કીધું કે કેમ આયા એવું બારું झंडो जो ना भी एक पड़ियों था यहाँ पर अभी देखिए यहाँ पर कुछ झंडे को लेकर विवाद था लेकिन जैसे ही हमको ये सूचना मिली कि धार्मिक झंडा था या पार्टी का पॉलिटिकल तो भारतीय जनता पार्टी का झंडा था okay. लेकिन सबको देश में अपना अधिकार है अपने झंडे लगाने का अपना प्रचार प्रसार करने का लेकिन यहाँ पर जो है आधी रात को आधी रात को क्या वजह थी कि आधी रात को यहाँ पर आकर माहौल ख़राब करने की कोशिश की गई यहाँ पर नारेबाजी की गई यहाँ पर क्या ये दंगा भड़काने की एक कोशिश हम समझ सकते हैं या तो हो सकता है कि ये भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यकर्ता है ये आधी रात को कुछ बड़ा दंगा करवाने के लिए या कुछ ऐसा कुछ मामला यहाँ पर हमें नज़र आ रहा है क्योंकि आधी रात को आपको क्या जरूरत है यहाँ नारेबाजी करने की जे के नारे लगाने की आधी रात को क्यों लोगों की नींद में दखल अंदाजी की जा रही है जी के नारे भी लगाए जी एस के नारे लगाए गए और पुलिस ने आके फिर उनको हटाया सब। पुलिस तो यहाँ पर मतलब मैं हमने देख हमने सुना आधा पौना घंटा हो चुका है लेकिन पुलिस वालों को पुलिस वालों की इतनी हिम्मत नहीं कि उनको भगाया जाए आधी रात को फिर हाँ फिर ये सूचना हमको मिली तो हम जैसे ही यहाँ पर पहुंचे हमने सबसे पहले सो नंबर पर डायल किया और हमने देखा कि यहाँ भी इस तरफ भी जो है पीर कमाल मस्जिद के पास भी काफी सारी भीड़ जमा हो चुकी थी और सामने की तरफ भी नारे लगाए जा रहे थे तो हमने देखा समुदाय के ये प्री प्लान तरीके से दंगा करवाने की कोशिश थी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की तरफ से क्योंकि आधी रात को आपको मुस्लिम विस्तार में में आके ये सब करने की क्या जरूरत है? आप करिए करिए दिन में कर आपका प्रचार प्रसार जो भी आप हम हम कहते हम कहते हैं कि आपके धार्मिक त्यौहार में शामिल होकर हम आपको बधाई देते हैं आपके राम रामनवमी की और तमाम आपके त्यौहारों की लेकिन आपको ये आधी रात को यहाँ पर आपके वतनी भाइयों को क्या तकलीफ पहुंचाने की जरूरत पड़ गई रात को और फिर सो नंबर पर फोन करने के बाद भी यहाँ पर पुलिस वालों ने यहाँ पर नहीं भगाया हमने तीन से चार मरतबा फोन किया फिर हमने बात की कि डीसीपी जोन में कॉल करना पड़ेगा उसके बाद ऊपर से तीन चार फोन करने के बाद फरियादी करने के बाद यहाँ पर लोगों को भगाया गया अच्छा उसके बाद में कितना कम से कितनी देर चला होगा ये मामला ये मैंने मे, मेरी आंखों से देखा कि आधे घंटे तक आधे घंटे पहले से मामला चल रहा था और आधे घंटे बाद भी उनको भगाया नहीं गया जबकि वो रोड ब्लॉक करके बैठे थे ये रोड ब्लॉक करेंगे अब रात को आधी रात को रोड नहीं खुलवाया रो, पुलिस ने रोड बहुत लेट खुलवाया हमारे तीन से चार मरबा सो नंबर पर फोन करने के बाद पुलिस भी क्या या कोई दंगा होने की राजे रही थी किसी की हिम्मत हुई कि आप भी जाकर रोड पर बैठ जाए हमने हम जो है वो देश का माहौल और पूरे विस्तार का माहौल ख़राब करना नहीं चाहते हम लोग जो है एस जो है वो माहौल को शांत अमन चैन सुकून इंसाफ इत्मीनान सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए और ऐसे शांति भरा माहौल में विश्वास रखती है तो हम लोग भी कभी नहीं चाहते कि यहाँ पर दंगा हो तो हमने इसीलिए कानूनी तरीके से पुलिस से कांटेक्ट करके पुलिस के जरिए से उनको भगाया ना कि अगर हम यहाँ पर नहीं होते तो हो सकता है कि ये मजमा जो है वो उत्साह में आके आमने सामने कुछ भी क्लैश हो सकता था कुछ आरोप लगा रहे हैं कि कुछ लोगों ने बीजेपी के झंडे निकाल कर फेंक दिए इस वजह से ये मामला देखिए वो मामला कुछ पहले का है हो सकता है कि इन लोगों ने खुद अपने हाथों से निकाल के माहौल खराब करने के लिए अपने हाथों से निकाल कर झंडे फेंके हो ये तो पुलिस का विषय है तपास का विषय है ये पुलिस को तपास करना है या जो भी जिसको भी इसके लिए जिम्मेदार जो भी है पुलिस पुलिस कार्रवाई उसकी उसके ऊपर जो भी है उसके ऊपर कार्रवाई करे सारे जगह पर सीसीटीवी लगे हुए हम ये कहना चाहते हैं कि आधी रात को पुलिस इतनी देर तक उनको भगाया क्यों नहीं क्या पुलिस भी राह देख रही थी कि माहौल खराब हो